सब्सक्राइब ज्ञान थेरेपी, प्रेस बेल आइकन एंड डोंट मिस अपडेट्स। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश। स्वागत है आपका अपने चैनल ज्ञान थेरेपी पर। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मैकेनिकल कीबोर्ड की। क्या होता है मैकेनिकल कीबोर्ड, क्या होता है एक ऑर्डिनरी कीबोर्ड, दोनों में क्या फ़र्क है, दोनों में कौन सा कीबोर्ड अच्छा है, इन सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। और मेरे पास एक मैकेनिकल कीबोर्ड भी है, इसकी हम लोग अनबॉक्सिंग भी करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों मैकेनिकल कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने से पहले हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं क्या होता है मैकेनिकल कीबोर्ड और क्या होता है ऑर्डिनरी कीबोर्ड। दोस्तों जब भी आप किसी प्रोफेशनल आदमी के बारे में सुनेंगे जो कीबोर्ड की बात करेगा, वो हमेशा एक मैकेनिकल कीबोर्ड की बात करता है। तो सबसे पहले थोड़ा जान लेते हैं ऑर्डिनरी कीबोर्ड जो आप नॉर्मली इस्तेमाल करते हैं। आपने हर जगह ऑर्डिनरी कीबोर्ड ही देखा होगा। ऑर्डिनरी कीबोर्ड एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड भी कहलाता है। इसमें होता क्या है कि कीबोर्ड के नीचे एक मेम्ब्रेन लगा होता है, उस मेम्ब्रेन में कुछ होते हैं बटन्स और उसके नीचे सर्किट बोर्ड लगा होता है। जब आप किसी बटन को प्रेस करते हैं तो वो मेम्ब्रेन के थ्रू सर्किट बोर्ड पे वो प्रेस हो जाता है और आपका जो होता है फीडबैक आपको मिलता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर आप बहुत ज़्यादा फास्ट टाइपिंग करते हैं या कुछ लोगों को आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा तेज़ी से टाइपिंग करते हैं, तो जो ये ऑर्डिनरी कीबोर्ड होता है यानी कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड होता है, ये उतने अच्छे से आउटपुट नहीं दे पाता, इसकी लाइफ भी उतनी ज़्यादा नहीं होती, ये कुछ समय बाद ख़राब हो जाता है। अब बात करते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में, समझते हैं कि क्या होता है मैकेनिकल कीबोर्ड। नाम से पता लग रहा है मैकेनिकल, अब ये मैकेनिकल इंजीनियर वाला कीबोर्ड नहीं होता। मैकेनिकल कीबोर्ड क्या होता है कि इसमें स्प्रिंग और लीवर सिस्टम लगा होता है जो हर बटन के नीचे होता है। जब भी आप किसी बटन को प्रेस करते हैं तो वो स्प्रिंग से होता हुआ आपका प्रेस होगा और आपको आउटपुट मिलता है। ये जो आउटपुट मिलता है काफ़ी फास्ट होता है, काफ़ी रिस्पॉन्सिव होता है। कितनी भी तेज़ टाइपिंग की जाए तो ये कभी भी अपना लेटर या आपका आउटपुट मिस नहीं करता है। और मैकेनिकल कीबोर्ड की लाइफ भी ऑर्डिनरी कीबोर्ड से बहुत ज़्यादा होती है। इसके जो बटन्स हैं इसको आप खुद से चेंज कर सकते हैं, हार्ड बटन लगा सकते हैं या फिर सॉफ्ट बटन लगा सकते हैं, ये आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड होता है। जैसे आपने देखा होगा जब हम गेमिंग करते हैं तो हम कीबोर्ड के साथ काफ़ी सख्ती से पेश आते हैं, तो लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड जो होता है ये आप किसी भी तरीके से उसको यूज़ करिए, कितनी भी फास्ट आप काम करिए, ये कभी भी मिस नहीं करता और इसकी लाइफ भी लॉन्ग होती है। तो ये मेरे पास एक मैकेनिकल कीबोर्ड है जो है जेब्रोनिक्स का मैक्स प्लस। तो चलिए इस मैकेनिकल कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करते हैं, जानते हैं इसके बारे में फुल डिटेल। तो दोस्तों ये है मैक्स प्लस का कीबोर्ड। चलिए जल्दी से इसके हाईलाइट के बारे में बात कर लें। यहाँ मैक्स प्लस का आपके पास ब्रांडिंग है, उसके बाद यहाँ कुछ हाईलाइट्स दिए हुए हैं। यहाँ पे जैसे दिया हुआ है कि 104 कीज़ है, इसमें USB से आप इसको चला सकते हैं। और यहाँ पे हैवी ड्यूटी हाईलाइट किया हुआ है क्योंकि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है तो आप हैवी ड्यूटी से यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे 7 LED मोड्स हैं जो इस कीबोर्ड की सबसे हाईलाइट्स हैं। और यहाँ मल्टी कलर LED है, मतलब जो LED है कई कलर्स में आती है। और यहाँ 5 ब्राइटनेस लेवल दे रखा है, उन LED को आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो और तो कुछ ज़्यादा देखते नहीं इसके बारे में। यहाँ प्राइस वगैरह दे रखा है, तो हम फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो ये है आपका मैकेनिकल कीबोर्ड, अंदर से दिखाई दे रहा है आपको। ये बटन जो है जो काफ़ी सरफेस से ऊपर है, इसमें टाइपिंग में आपको इजी होती है। और यहाँ पे कुछ लाइट्स हैं कैप्स लॉक वगैरह को दिखाने के लिए। और ये मिल जाता है आपको USB जिससे आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें USB खास बात ये है कि इसकी जो वायर क्वालिटी है बहुत अच्छी है। जैसा आप देख सकते हैं, ये देखिए ये बहुत अच्छी क्वालिटी की वायर है और साथ में ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का USB दिया हुआ है। तो चलिए इसको मैं कंप्यूटर से कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो ये मैंने इसको कर दिया कंप्यूटर से कनेक्ट। अब मैं दिखाता हूँ इसमें सबसे खास फीचर क्या है। जैसा इसमें 7 लाइट्स दे रखा था, उनको हम चेक करते हैं। तो ये देखिए इसकी लाइट्स काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा आपको। अब इन लाइट्स को हम 7 अलग अलग तरीके से मैनेज कर सकते हैं। एक तरीका तो ये है, एक मोड आपके पास ये है, इसमें आपके पास लाइट ब्लिंक हो रही है अप एंड डाउन। दूसरा मोड है ये वाला, इसमें लाइट्स एक साइड में जा रही है। तीसरा मोड की बात करें तो ये सबसे मुझे इंटरेस्टिंग लगता है क्योंकि इसमें आप जिस की को प्रेस करेंगे सिर्फ उसी में लाइट जलेगी। ये देखिए, ये देखिए। और अगला मोड आपको मिल जाता है लाइट्स, ऐसा लगेगा कि आपको राइट टू लेफ्ट जा रही है। और नेक्स्ट मोड में ये आपकी लेफ्ट टू राइट हो गई। एक मोड ये है आपके पास, जिग-जैग मोशन है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये। एक मोड ये है आपके पास,
ये भी इंटरेस्टिंग है। इसमें जैसे की को आप प्रेस करेंगे पूरा कीबोर्ड में देखिए लाइट्स लेफ़्ट टू राइट या लेफ़्ट टू राइट या राइट टू लेफ़्ट मूव कर रही हैं। एक मोड ये है आपके पास, इसमें लाइट्स सर्कल में घूम रही हैं। ये मोड गेमर्स के लिए है, जहाँ से आप गेमिंग करते हैं नॉर्मली यहीं से पूरी गेम ऑपरेट होती है। तो ये यहाँ पे सिर्फ लाइट जल रही, बाकी कीबोर्ड में लाइट्स नहीं जल रही हैं। और इसमें एक फीचर आपको ये मिल जाता है, जो लाइट्स हैं इनकी ब्राइटनेस को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट लेवल पे, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4 और ये 5, इसमें मैक्सिमम ब्राइटनेस पर है ये। तो चलिए मैं इस पर टाइपिंग करके दिखाता हूँ कितने अच्छे से काम करता है। हालांकि मुझे टाइपिंग इतनी तेज़ मेरी है नहीं, बस मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। इसमें देखिए क्लिक की साउंड आता है, जितनी बार आप प्रेस करेंगे उतनी बार आपको क्लिक की साउंड मिलेगा। अगर मैं क्लिक की साउंड आपको थोड़ा नज़दीक से सुनाऊं तो इसका मतलब ये, इसमें आप एक भी जब आपकी की मिस होगी तो वो आपको पता चल जाएगा आसानी से। और ये मैकेनिकल कीबोर्ड की सबसे खास बात है, इसका वेट थोड़ा हैवी है, मजबूत है, इसीलिए हैवी ड्यूटी के लिए यूज़ होता है। इस पर तो आप डांस भी करें तो ये ख़राब नहीं होगा, लेकिन करना मत ऐसा। तो ये मैकेनिकल कीबोर्ड काफ़ी अच्छा लगता है, दिखने में स्टाइलिश है। आप इस पर गेमिंग करिए, हैवी ड्यूटी यूज़ करिए, जिस भी तरीके से यूज़ करिए। अगर आप टाइपिंग काफ़ी फास्ट करते हैं या मान लीजिए आप बार बार अपने नॉर्मल कीबोर्ड को ख़राब कर देते हैं तो इसका यूज़ करिए। इसकी 3 ईयर वारंटी भी मिलती है आराम से, और ये कीबोर्ड उससे ज़्यादा चलता है, आप किसी भी तरीके से यूज़ करिए। तो दोस्तों इस मैकेनिकल कीबोर्ड की जो प्राइस है वो है 2999 रुपीज़, लेकिन ये मैंने ऑफलाइन मार्केट से लिया है, ये मुझे पड़ा है 2500 रुपीज़ ओनली। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दिल की प्यारी बातों को कमेंट कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।